फिर बड़े दोस्तों फाइनली आज हम फिर बनाने वाले अदरक वाली चाय। अदरक, लौंग, इलायची, बहुत ही टेस्टी चाय बनने वाली है। तो ये दोस्तों देखते हैं। देखिए हमने इसमें अदरक डाल दी है और फिर हम डालने वाले हैं इसमें बहुत सारी चीज़ डालेंगे। चाय की पत्ती डाल दी हमने और बहुत ही टेस्टी चाय बनने वाली है। बहुत ही टेस्टी चाय बनने वाली है दोस्तों। अभी सर्दी के दिन है और सर्दी के दिन में अगर सर्दी हो रही है तो बिल्कुल अदरक, लौंग, इलायची वाली चाय पिए तो बहुत ही टेस्टी रहेगी और आपकी सर्दी चुमंतर गायब हो जाएगी। यानी इसमें चाय में 2 लौंग ज़रूर डालें। जो मैं आपको लौंग बता रहा हूँ ये लौंग चाय में ज़रूर डालें, क्योंकि लौंग में होती है दोस्तों गर्मी। लौंग में क्या होती है? गर्मी। तो जिस गर्मी से आपकी चाय बहुत ही टेस्ट होगी और शरीर में आपको गर्मी महसूस होगी, जिससे आपकी सर्दी जो भगाना है, सर्दी से बचने के लिए आप लौंग वाली चाय जरूर पिएं। लौंग वाली चाय बहुत ही फ़ायदेमंद रहती है। देखो बहुत ही चाय टेस्टी चाय बनने वाली है और मैं आपको दिखाऊंगा कितनी टेस्टी चाय बनने वाली है। इसमें अपन चीनी हल्की सी ऐड करें। फीकी चाय पीने का बहुत ही मज़ा आता है। और अब हम इसको छानेंगे। तो छानने के बाद मैंने आपको बता ही दिया था कि हम 2 कप में छानेंगे, 2 छन्नी में छानेंगे। 2 कप नहीं, 2 छन्नी में छानेंगे इसको। 2 छन्नी, एक हरी छन्नी, एक येलो छन्नी। तो 2 छन्नी में हम इसको छानेंगे। 2 छन्नी में छानने का राज यही है कि ये अपनों को चाय में पत्ती ना आए, पत्ती नहीं आए। आपने देखा होगा एक छन्नी में बहुत सारी पत्ती नीचे निकल जाती है। तो 2 छन्नी में पत्ती नहीं आए, इसलिए अपनों को यहाँ पे 2 छन्नी का यूज़ करना चाहिए। और बहुत ही टेस्टी चाय बनने वाली है दोस्तों। देखिए वाह, अब चाय में उबाल आ गया है और बहुत ही टेस्टी चाय बन गई है। तो थैंक यू दोस्तों, चाय पीते रहिए, आनंद लेते रहिए।